बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल वुमेंस नेटवर्क। तो व्यूअर्स, मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत और स्टाइलिश स्लीपर डेकोरेट आइडियाज़ लेकर आई हूँ। तो व्यूअर्स, जैसे कि हमारी स्लीपर्स होती हैं बहुत ख़राब हो जाती हैं, पीड्स वगैरह उतर जाते हैं, और सिंपल हम स्लीपर्स लेकर आते हैं जिसे हम पहन कर बहुत ही मन भर जाता है। तो व्यूअर्स, उसको हम कैसे अपनी स्लीपर्स को डेकोरेट कर सकते हैं, तो ये मैं आज आपके लिए वीडियो में आइडिया लेकर आई हूँ। तो हमारे पास घर में कोई भी स्टोन वगैरह इस तरह के कॉर्पोरेट फॉर्म या लेसेस वगैरह आपको इजीली शॉप से मिल जाती हैं। तो व्यूअर्स, आप किस तरह डेकोरेट करते हैं, इस वीडियो में आपको आइडिया मिलेगा कि अपने शूज़ को आप किस तरह डेकोरेट कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं मुख्तलिफ कलर्स के साथ अपने शूज़ को बहुत खूबसूरत और बहुत ही स्टाइलिश बना सकते हैं। ऐसे आप नगों की लेसेस लेकर अपने स्लीपर्स पे या हील्स वगैरह पे डेकोरेट कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, आपको इस वीडियो में डिफरेंट तरह के स्टाइल्स स्लीपर्स शूज़ के हाई शूज़ के आइडियाज़ मिलेंगे कि आप अपने स्लीपर्स को और भी खूबसूरत और ट्रेंडी स्टाइल्स बना सकती हैं। तो आपको मेरी वीडियो और हमारे आइडियाज़ कैसे लगते हैं, ज़रूर आप कमेंट्स में बताएं। और अगर आप मेरी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेगी। तो व्यूअर्स, आपको मेरी वीडियो में हर तरह के आइडियाज़ और हर तरह की वीडियो देखने को मिलेगी, और मेरे मेहंदी के ट्यूटोरियल भी होते हैं, आप उनको भी देखा करें और लाइक और शेयर किया करें फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं वेस्टर्न हील्स हम देखते हैं वीडियो में, तो हमें अगर इस तरह नहीं मिलती तो हम उसको अपने स्टाइल को किस तरह लेकर बहुत ही ट्रेंडी और स्टाइलिश शूज़ बना सकते हैं। तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं, और आपको इस वीडियो में ये भी देखने को मिलेगा कि हम इनको बनाने के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, आपको इस वीडियो में हर तरह के आइडियाज़ देखने को मिलेंगे कि हम इन चीज़ों को किस तरह डेकोरेट कर सकते हैं और क्या चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। तो व्यूअर्स, आप को अगर मज़ीद आइडियाज़ चाहिए कि किस तरह डेकोरेट की गई हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकती हैं। आपको डिफरेंट तरह के आइडियाज़ मिल जाएंगे कि इनको डेकोरेट करने का तरीका किस तरह है। तो वैसे तो इस वीडियो में आपको दिखाया गया है कि किस तरह इनको डेकोरेट किया गया है। अगर आपको मज़ीद आइडियाज़ चाहिए तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर ले सकते हैं। तो व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो के आइडियाज़ हमारे पसंद आए तो ज़रूर कमेंट्स में बताएं, और काइंडली हमारे चैनल को विज़िट करें और एंजॉय करें। इंशाल्लाह इसी तरह आपके लिए मज़ीद और भी खूबसूरत आइडियाज़ लेकर आते रहेंगे। दुआओं में ज़रूर याद रखा करें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें, और लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिए। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे व्यूअर्स। अल्लाह हाफ़िज़।